हेलो गाइस, सबको जय हिंद। और मैं अभी ड्यूटी निकलने जा रहा है जंगल तरफ में। तो आप लोग को एक कुछ दिखा रहा है, देखिए ये एकदम ऑर्गेनिक पानी है, एकदम गड्ढा से डायरेक्ट निकलता है, एकदम फ्रेश है। ये लोकेशन है गांधी ब्रिज है, अरुणाचल प्रदेश, अपर सियांग डिस्ट्रिक्ट है। और आप लोग को एक झलक दिखा दिया है और सियांग भी थोड़ा दिखा देता हूँ। थोड़ा आप लोग देखिए, हाँ दिखाने जा रहे हैं आप लोग, तो बने रहिए मेरे साथ, आप लोग को कुछ कुछ दिखाएंगे। वाह कैसे लगा दे सियांग नदी देखो। और ये बाप रे देखिए, गांधी ब्रिज है, जगह का नाम है। ओके, जय हिंद।